कैसे हो? आपको हम एक नई मेडिसिन के बारे में बताएंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, इनके बारे में जानकारी देते हैं। नई नई मेडिसिन के बारे में हम बताएंगे। चलो वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे फार्मूले के बारे में बताएंगे। जैसे कि आपको पता है, एक महामारी कर बीमारी है चली हुई है, उसमें खांसी जुकाम अनेक प्रकार की समस्या होती है। तो हम आपको एक खांसी के लिए एक बेहतरीन और देसी फार्मूला बताएंगे। चलो हम आपको बताएंगे क्या क्या लेना है इसमें। दोस्तों, एक तो सबसे पहले आपको डाबर का हनी लेना है। डाबर का हनी 100 ग्राम है। तो दोस्तों, और दूसरी चीज़ आपको लेनी है बैद्यनाथ की सीतोपलादी चूर्ण। दोस्तों, आपको कैसी भी खांसी हो, काली या फिर पसीने आने पर, नहाने पर अनेक प्रकार की खांसी हो जाती है, जिससे आप बहुत परेशान हो जाते हैं। खांसी अगर हो जाए तो आस पास पड़ोस के लोग भी डर जाते हैं कि कहीं इसको कोरोना तो नहीं है। तो हम आपको एक नई मेडिसिन के बारे में बताएंगे। दोस्तों, थोड़ा सा आधा चम्मच शहद लेना है और आधा चम्मच सीतोपलादी को हाथों पे रखकर या चम्मच में किसी भी प्रकार से रख करके आप इसको चम्मच से ले और इसके बाद गर्म पानी या गुनगुना पानी का सेवन करें तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो आप एक कोरोना जैसी महाभयंकर बीमारी से बच पाएंगे। और आपको व्यक्ति है या दोस्त हैं तो आपको खांसी से होने वाली समस्या भी समाप्त हो जाएगी और आपको किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।